हेलो ऑल, वेलकम टू द ड्रीम होम, जहाँ पे हम आपको दिखाते हैं नए नए कंस्ट्रक्ट होने वाले होम्स जो बन सकते हैं आपके ड्रीम होम। सो आज का हमारा ड्रीम होम है गगन बिल्डर्स का न्यू लाइफ। एक्चुअली इट इज़ ए रिसोर्ट रेसिडेंस ओनली फॉर सीनियर्स। सरप्राइजिंग ना, ओनली फॉर सीनियर्स। आई थिंक दिस इज़ अ फर्स्ट टाइम आई हैव एवर हर्ड। आई थिंक इट इज़ अ न्यू कॉन्सेप्ट इन इंडिया इटसेल्फ। लेट्स सी व्हाट इज़ इनसाइड। एक्चुअली मुझे तो बाहर से ही इतना स्ट्रेंज एंड नाइस फीलिंग आ रहा है। आई जस्ट कांट वेट टू गो इनसाइड एंड चेक आउट व्हाट इज इनसाइड। लेट्स सी। वाओ, आई थिंक ये कैंपस सारे सीनियर सिटीजन्स को उसकी कॉलेज की याद दिला देगा, राइट? Enter here to grow young. And here we go. New life का resort residence for seniors ready होने के लिए हमें थोड़ा wait करना पड़ेगा. So meanwhile, what I'm gonna do is I'm gonna show you a sample flat. Let's see how it is. तो अब हम देखते हैं इस resort home project का sample flat. But I would just like to tell you one thing that इस project का inauguration किया था Mrs. Shobha Day ने. Who is a very well-known writer and a socialite. देखते हैं आगे क्या है inside. I just noticed one thing here that यहाँ पे जो step है, it's an entrance है, it's a no-step entrance, which is very thoughtful for senior citizens. Let's see, I'm very much impressed here with the entrance. आगे की चीज़ें मैं impress कर पाती है या नहीं? Yeah. Wow. Wow, this is just amazing. The area, the lighting, it is very positive, and I just love the fact that the दरवाजे की size इतनी बड़ी है कि in case कोई senior citizen को problem हो तो वो भी easily अंदर आ सकते हैं wheelchair के through. And I think the passage, the passing, everything is big enough कि एक wheelchair pass easily हो सके. आई थिंक यहाँ की हर चीज सीनियर सिटीजन्स को ध्यान में रख के बनाई गई है। आई एम इम्प्रेस्ड। वेल, वन मोर थिंग विच जस्ट डजंट गो अननोटिस, यहाँ की जो टाइल्स है दैट इज एब्सोल्युटली नॉन स्लिपरी टाइल्स। आई थिंक इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर सेफ्टी, राइट? एंड अगर देखते हैं यहाँ पे, आई जस्ट लव दिस ग्लास फैसाड। यू कैन ऑल्सो हैव इट, इट जस्ट गिव्स अ डिफरेंट लुक टू योर होम। डाइनिंग एरिया, and the best thing is balcony. Wow, I think kisi bhi ghar ko perfect look deti hai ek balcony. I think it is very well spacious, very well littered, and the air here is just too breezy. I think looking at the mountains, having a cup of coffee and sitting here is gonna make my day. Well, I'm just enjoying the breezy air, the non-polluted air, and the earthy smell. Passing through the corridors, I realized that there's a security device here. You can have a look who is on your corridor, you can talk to them. I'm entering, and I just realized one more thing, that switches here are at much lower height than its general height, so that it is easily accessible for senior citizens. Again, very thoughtful for senior citizens, right? Let's have a look in the kitchen. Kitchen bhi kaafi spacious hai. Aisa nahi hai ki weekend home ke liye hai to chota ho. It is as good as normal kitchen. So jinko restaurant se mangwa ke na khana ho aur khud yahan pe bana ke khana ho, they can also make food here and enjoy here.
One more thing, that they have got enough ventilation inside the kitchen so that no one suffocates. And also there's a utility space attached to the kitchen. You can have, you can put your washing machine, utensils, everything here. So, I quite liked it. Let's see. As I mentioned again, everything here is designed keeping senior citizens in mind. Look at the size of this sink. It is at much lower height than usual, just for senior citizens. Just have a look ahead. And this is a washroom. It's a common washroom, and again, a very spacious one. And now it's time to see the bedroom. Wow. Spacious, well-littered, a perfect view outside. Huge windows. I think this can make a perfect guest room. If this room is so nice, I just can't wait to see how the master bedroom looks. Let's just go there. This washroom is also spacious enough. One more thing that I noticed here is that they have a panic switch here. Isko dabate hi, in case of any emergency, yahan pe turant help pahunch jayegi. Yahan pe sare citizens ko gale mein bhi panic switch diya jata hai. I think it is very thoughtful. So in case wo log yahan nahi pahunch paate hai, to wo gale ka panic switch daba ke unki help ko bula sakte hai. One more thing that I loved about this room is it has got two-way ventilation. दो विंडोज़ है जिसकी वजह से इनफ सनलाइट एंड इनफ एयर इज़ कमिंग इनसाइड द रूम. आई जस्ट लव्ड इट. आई जस्ट लव्ड दिस बिग विंडो वेयर आई एम जस्ट गोना सिट. वाओ, लवली लुक एंड अ लवली बुक. व्हाट मोर डू यू वांट टू स्पेंड एन इवनिंग? हाँ, वेल, यहाँ की एक चीज़ जो मुझे पर्सनली सबसे ज़्यादा पसंद आई, दैट इज़ यहाँ पे हर कमरे में बड़ी बड़ी विंडोज़ है. दैट मेक श्योर कि हर कमरे में इनफ वेंटिलेशन, इनफ एयर, इनफ लाइट आए. सो आई थिंक इट कीप्स यू एनर्जेटिक एंड रिलैक्स एट द सेम टाइम. और प्लस यहाँ से जो रेनी सीजन में वाटरफॉल्स और सब दिखाई देता है, दैट इज़ अ व्यू यू शुडंट मिस. So this was the sample flat of this senior resort home. I think everything here was just dreamy, right from the drawing room, the master bedroom, the balcony. Just one thing that I did not like about this, that this is only for senior citizens. I mean, why? Everyone would love to spend a weekend here, especially me. आप मेरे पीछे जो कंस्ट्रक्शन साइट देख रहे हैं, वहाँ पे देखो ना, बिल्ड पूजा रूम, योगा रूम, मेडिटेशन रूम, जिमनेशियम, स्विमिंग पूल, डाइनिंग एरिया, फार्म, वेजिटेबल फार्मिंग, आई डोंट नो व्हाट एल्स. आई डोंट थिंक आई विल बी एबल टू एक्सप्लेन यू नाइसली. सो वी आर गोना डू वन थिंग, वी आर गोना मीट वाइस प्रेसिडेंट ऑफ दिशा डायरेक्ट, सो दैट ही विल बी एबल टू टेल यू ऑल द आंसर्स ऑफ योर क्वेश्चंस. राइट, लेट्स मीट हिम. Disha Direct is a market leader and pioneer in second home.
ढाई साल पहले हमने डिसाइड किया था कि हम लोग एक्सपांशन या डाइवर्सिफिकेशन के लिए जाते हैं, और हमने रियल इस्टेट में डाइवर्सिफिकेशन करना था। इंडिया में करीब करीब 10 करोड़ से ज़्यादा सीनियर्स रहते हैं। सीनियर्स की आज ऐसे डेफिनेशन की जो 60 ईयर्स एंड अबव जो है उनको हम लोग सीनियर बोलते हैं। तो ये जो कम्युनिटी है, ये जो सीनियर्स है, वो रिटायर होने के बाद घर में अकेले रहते हैं, उनके जो बच्चे हैं या बेटे बेटियां हैं वो काम के वजह से बाहर रहती है, जो NRIs है US, UAE और इंग्लैंड में वगैरह है। तो इनके जो मेजर कंसर्न हमने जब स्टडी किए तभी हमको चार मेजर कंसर्न्स हमको दिखाई दिए। पहले है जो सिक्योरिटी है, जो घर में जब अकेले रहते हैं तभी सिक्योरिटी का बहुत सारा कंसर्न रहता है, और अगर हम लोग मेड या सर्वेंट भी रखते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा जो चोरियाँ या जो हादसे होते हैं ये मेड्स या सर्वेंट से ही होते हैं। दूसरा जो है हेल्थ केयर, एज के वजह से इनके सारी बहुत सारी हेल्थ की कंप्लेंट होती है, तो अगर अचानक कुछ हो गया तो हु विल टेक केयर ऑफ दिस। सो दिस वॉज द सेकेंड कंसर्न। थर्ड कंसर्न ये था कि उनका सोशलाइजेशन, पूरा दिन भर उनको करने के लिए कुछ नहीं रहता है, तो या वो TV देखते हैं या बाहर टहलने के लिए जाते हैं, तो पूरा दिन खाली रहने की वजह से एक लोनलीनेस उनको आ जाता है। और चौथा ये कंसर्न था कि इमोशनल सपोर्ट, क्योंकि आज सारे लोग इतने बिजी होते हैं कि बच्चों को भी उनके साथ बात करने के लिए या समय बिताने के लिए टाइम नहीं रहता। तो इस सारे वजह से जो सीनियर्स है वो फिजिकली उनको जो प्रॉब्लम रहते हैं वो रहते ही है, लेकिन जो मेंटल इश्यूज है या साइकोलॉजिकल इश्यूज है उसकी वजह से बहुत एक खालीपन या लोनलीनेस आ जाता है। हमने इंडिया में जब स्टडी किया तो इंडिया में काफ़ी सारे ओल्ड एज होम्स है और रिटायरमेंट होम्स है, तो लोग जो उसका नाम ही है वो ओल्ड एज होम या रिटायरमेंट होम्स होता है, तो वहाँ से ही निगेटिविटी शुरू होती है। तो हमने पहले से ही सोचा था कि ये ओल्ड एज होम या रिटायरमेंट होम्स नहीं होगा, ये सीनियर लिविंग कम्युनिटी होगी, इसलिए हमने इसका नाम जो न्यू लाइफ रखा है और रिजोर्ट रेजिडेंसेस फॉर सीनियर्स। तो द कंसेप्ट ही वही, वहाँ से ही जो पॉजिटिविटी है वो शुरू होती है। वो सारे इसमें जो लैंडस्केप है या घरों के डिज़ाइन है या मास्टर प्लानिंग है या एमिनिटी बिल्डिंग है, वहाँ पे बहुत सारी पॉजिटिविटी ये न्यू लाइफ में है। न्यू लाइफ जो नाम ही है वही सजेस्ट करता है कि दिस विल गिव न्यू लाइफ टू द सीनियर्स, और हमारा जो मोटो है वो ग्रो यंग है। तो यहाँ पे जो भी सीनियर्स आएंगे वो ग्रो, ओल्ड ग्रो नहीं होंगे, वो यंग ग्रो होंगे। जब ही हमने ये कंसेप्ट के बारे में सोचा तभी हमने इंडिया के जो सीनियर लिविंग कम्युनिटीज़ है और अब्रॉड के जो सीनियर लिविंग कम्युनिटीज़ है उनका काफ़ी रिसर्च किया, और उसके बाद हमने ये प्रोडक्ट बनाया है। सो इसकी सबसे बड़ी USP यही है कि इसका जो डिज़ाइन है वो पर्किंस इस्टमन ने किया है। उन्होंने ऑलमोस्ट 9 to 10 months लगाए ये मास्टर प्लानिंग करने के लिए। तो इसका जो डिज़ाइनिंग है वो सिर्फ सीनियर लोगों को मद्देनज़र रखते हुए बनाया है। उसका जो घर का प्लानिंग है, जो लैंडस्केप का प्लानिंग है, उसका जो मास्टर लेआउट है, तो सीनियर लोगों के लिए जो छोटी छोटी चीज़ें लगती है या बहुत डिटेल में सोच के हमने बनाया है। सेकेंड USP है उसकी जो 1 lakh square feet की जो एमिनिटी बिल्डिंग है, जो एक 5-star होटल का आपको एक लुक देती है, जहाँ पे लॉबी होगी, रिसेप्शन होगा, कॉफ़ी शॉप होगा, डाइनिंग रूम होगा, रेस्टोरेंट होगा, आपको समय बिताने के लिए लाइब्रेरी होगी, ऑडिटोरियम होगा, रीडिंग रूम होगा, फिर जो आपके लिए जो फिजिकल एक्सरसाइज के लिए जिमनेशियम है, योगा है, मेडिटेशन है, प्लस आपको ATM होगा, ब्यूटी पार्लर होगा, तो बहुत सारी सुविधाएं उसमें होगी। फिर इसका जो थर्ड USP और इसका जो लैंडस्केप डिज़ाइन है वो भी ग्रेन कलेक्टिव USA ने किया है, और वो भी हमने सीनियर्स लोगों को ध्यान में रखते हुए उसका लैंडस्केप डिज़ाइनिंग किया है। सो दीज आर द 3 USP, बट द बिगेस्ट USP अकॉर्डिंग टू मी विच वी डिफ्रेंशिएट फ्रॉम अदर इज द इसका जो प्राइजिंग जो है वो बहुत ही अफोर्डेबल और रिजनेबल है। 1 BHK जो वेरियंट है वो अराउंड 32 lakh से शुरू होता है, और इसका जो 2 BHK वेरियंट है वो अराउंड 52 lakh से शुरू होता है। और हमने जब ये प्राइस का जब लोगों से बात किया तो हमने ये सोचा कि जो रिटायर लोग हैं वो खरीद तो सकते हैं घर, लेकिन उसका अगर बाद अगर मेंटेनेंस ज़्यादा हो तो वो मेंटेनेंस देने में उनको तकलीफ होगी, बिकॉज अगर हम लोग इतनी सारी फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, जो 1 lakh square feet की एमिनिटी बिल्डिंग है उसको छोड़ के हम लोग हाउसकीपिंग फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, लॉन्ड्री सर्विसेज दे रहे हैं, हमारे प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो ONP हॉस्पिटल होगा जो 20 bed का होगा, उसका 4 bed का ICU होगा, नर्सिंग फैसिलिटीज़ है।
सबसे बड़ा जो कंसर्न होता है सीनियर्स के लिए जो हेल्थ केयर होता है, बिकॉज जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है तो बहुत सारे जो हेल्थ कंसर्न है जैसे डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है या हार्ट के प्रॉब्लम्स आने लगते हैं। तो हमने सोचा कि सीनियर लोग, अगर हम लोग 700 यूनिट्स अगर सीनियर लोगों के लिए बना रहे हैं तो उसके लिए सिर्फ डॉक्टर रख के या कुछ नर्स रख के कुछ उससे कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो हमने पूना का जो एक हॉस्पिटल है ONP हॉस्पिटल, उसके साथ टाइप किया है। हमारे प्रोजेक्ट के अंदर ही 20 बेड का एक हॉस्पिटल होगा, 4 बेड का ICU होगा। तो कुछ भी छोटी या मोटी बीमारी है या कुछ इमरजेंसी केस है उसको भी हम लोग यहाँ पे ट्रीट कर सकते हैं, वो एक बहुत बड़ी सुविधा है। प्लस 24/7 एम्बुलेंस सर्विस है, 24/7 नर्सिंग की सर्विसेज है, फिजियोथेरेपी के सेंटर है। और सबसे बड़ी बात है कि जो ये रूटीन चेकअप, मेडिकल चेकअप होगा, जो फिजियोथेरेपी सेशन होगा, ये फ्री होगा। सिर्फ हॉस्पिटल में अगर एडमिट करना पड़ा या जो मेडिकेशन है वही चार्जेबल होगा। और एक सुविधा हमने यहाँ पे दी है कि अगर घर में रहते हुए कुछ भी इमरजेंसी आ जाती है तो हर एक कमरे में हमने पैनिक बटन दिया है। अगर वो पैनिक बटन दबाते हैं तो हमारा जो सेंट्रल कंट्रोल रूम है वहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी और जल्दी से जल्दी वहाँ पे मदद पहुँच जाएगी। कोई भी अगर मेडिकल इमरजेंसी या कुछ, किसी को कुछ चाहिए, तो मेरे ख्याल से ये बटन बहुत अच्छे से काम करेगा लोगों के लिए। हमने जब ये प्रोजेक्ट पूरा तैयार हुआ और लॉन्च के लिए रेडी हुआ तभी हम लोग बहुत सारे लोगों को मिले उनके सजेशंस के लिए, उनके रिकमेंडेशन के लिए। और जब भी हम शोभा जी को मिले और हमने ये प्रोजेक्ट उनको दिखाया और एक्सप्लेन किया तब वो बहुत इम्प्रेस हो गए और उन्होंने भी बहुत सराहा इस प्रोजेक्ट को ये, और उनको लगा बिकॉज वो भी खुद सीनियर है, उनका एज अराउंड 65 ईयर्स है। वो हारमोनी जो फाउंडेशन है जो सीनियर लोगों के लिए जो काम करते हैं उनके साथ भी वो एसोसिएट है। तो जब हम उनको मिले तभी उन्होंने काफ़ी सजेशन दिए और उन्होंने कहा कि आई वुड लाइक टू एसोसिएट विद दिस प्रोजेक्ट बिकॉज ये प्रोजेक्ट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचना चाहिए। 1 दिसंबर 2013 को हमने ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया और लॉन्च के पहले दिन ही अराउंड 1000 लोगों ने इस प्रोजेक्ट को भेंट दी और उस प्रोजेक्ट को बहुत सराहा। ये जो टोटल प्रोजेक्ट है वो 14 एकड़ पे है और इसमें हमारी 9 बिल्डिंग्स आने वाली है। उसमें से फर्स्ट बिल्डिंग का हमने लॉन्च किया है जिसमें से 50% से ज़्यादा यूनिट्स हमने बेच लिए है। सेकेंड यूनिट हम लोग अभी जो बुकिंग नेक्स्ट वीक शुरू करेंगे, उसके बाद उसके साथ ही एमिनिटी बिल्डिंग का शुरू हो जाएगा और फर्स्ट फेज का जो पोजेशन है हम लोग 2 साल में दे देंगे। ओल्ड बॉम्बे पूना जो हाईवे उसको सिर्फ ये 100 मीटर दूरी पे है। इसका जो वेदर है थ्रू आउट द ईयर बहुत ही अच्छा रहता है, बहुत ही कूल रहता है, माउंटेन से सराउंडेड है। तो दिस इज़ अ वेरी गुड लोकेशन फॉर सीनियर लिविंग कम्युनिटी। हमने बहुत लोकेशन स्टडी किए, बहुत लोकेशन देखे और काफ़ी लोकेशन देखने के बाद कनेक्टिविटी के हिसाब से और वेदर के हिसाब से हमने ये लोकेशन सिलेक्ट किया है। मुंबई से आप 2 घंटे में यहाँ पर पहुँच सकते हैं, पुणे से अराउंड 45 मिनट्स में पहुंच सकते हैं बाय रोड। कामशेत जो रेलवे स्टेशन है वो यहाँ से सिर्फ 1.5 किलोमीटर की दूरी पे है, तो आप रेलवे से भी जा सकते हैं। और लोनावला से ये 13 किलोमीटर पे दूरी पे है। लोनावला एक बहुत ही फेमस हिल स्टेशन है, वहाँ से ये 13 किलोमीटर की दूरी पे है। अगर आप फैमिली के साथ रहते हैं सिटी में तो आपको एक ही जो अपसाइड है कि आप फैमिली के साथ रह सकते हैं, लेकिन जब भी आप सीनियर लिविंग कम्युनिटी में रहते हैं कि जहाँ पे आपकी फैमिली साथ में नहीं रहती लेकिन एक 500-600 सीनियर लोग साथ में रहते हैं, सुबह से शाम तक आपके लिए जो प्रोग्राम्स होते हैं तो दिन भर आप कुछ ना कुछ करते रहते हैं, या गार्डनिंग करते हैं या रीडिंग करते हैं या टेलीविज़न देखते हैं या प्रोग्राम देखते हैं। तो मेरे ख्याल से डाउनसाइड कुछ भी नहीं है। प्लस फैमिलीज़ जो है वो यहाँ आके आपको मिल सकती है, आपके साथ रह सकती है, वीकेंड में आपके साथ समय बिता सकती है। तो मेरे ख्याल से सीनियर लिविंग कम्युनिटी जो है वो सबसे अच्छा तरीका है आपका रिटायरमेंट का टाइम बिताने के लिए। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि एक बिल्डिंग हमने बुकिंग के लिए जो ओपन की है उसमें से 50% से भी ज़्यादा हमने यूनिट्स भेज दिए और अभी हम लोग अगले वीक जो है वो सेकेंड बिल्डिंग हम लोग लॉन्च करने जा रहे हैं। तो बहुत मेहनत करके, बहुत रिसर्च करके हमने ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया है और ये मैं आशा करता हूँ कि इसको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। थैंक यू। अगर आपके पास ड्रीम होम से रिलेटेड कोई भी प्लान, सजेशंस या फीडबैक है तो आप हमें यहाँ पर दिए गए इन्फॉर्मेशन में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीक आई विल बी राइट हियर विथ अनदर ड्रीम होम। टिल देन बाय बाय एंड टेक केयर।